हाय गुड मॉर्निंग, मैं सुरेन साहब वेलकम करता हूँ और इवनिंग ब्लॉग में। तो सुबह का कुछ अभी 6 बज रहा है, तो मैं रेडी हो रहा हूँ मॉर्निंग वॉक में जाने के लिए। तो चलिए फिर अभी चलते हैं। जा रहे हैं मॉर्निंग वॉक पे, चलते हैं फिर अभी। समीर भाई और मैं दोनों आज रनिंग करने के लिए आए थे मेन रोड पे। तो गए थे कम से कम 30 मिनट हम रनिंग किए। तो अभी फिलहाल का वर्कआउट हो गया, पसीना आज आ गया पूरा सही में। तो फिलहाल अभी रूम पे नहीं जा रहा हूँ मैं, ऑफिस के लिए रेडी होना है और मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट भी करना है। तो चलिए फिर। और आज का जो मौसम है पूरा सही है, पूरा मस्त धूप पूरा आ रहा है। नहीं तो भाई यहाँ पे बेंगलोर में ज़्यादातर मतलब बारिश होता रहता है, एक दिन 2 दिन छोड़ के बारिश पक्का होता है। तो सही है, आज का मौसम सही है। तो मैंने रूम पे पहुंच गया। अभी नहा के रेडी होते हैं, उसके बाद जाते हैं मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट करने के लिए। आगे मैं रेडी हो गया। अभी ऑफिस जाने से पहले ब्रेकफास्ट कर लेते हैं, उसके बाद चलेंगे ऑफिस। चलिए फिर, भूख भी जबरदस्त लग रहा है। लेमन राइस उसके साथ ऑफिस जाने से पहले तो चाय वगैरह पीने के लिए आए थे यहाँ पे दुकान पे, क्योंकि नाश्ता करने के बाद चाय पीने के लिए मूड हुआ तो यहाँ पे आ गए थे तीनों। समीर और मैं और एक फ्रेंड जा रहा था तो उनको बुलाए, तो तीनों चाय पी के मस्ती की है। तो अभी रिटर्न जा रहे हैं ऑफिस। चलिए तो सुबह का कुछ 8:45 बज रहा है। अभी मैं ऑफिस पहुंच गया जल्दी, तो टाइम से पहले मैं आ गया क्योंकि 9 बजे ड्यूटी है, तो 9 बजे से पहले मैं आ गया आज। तो देख सकते हो ऑफिस में पहुंच गया। चलिए फिर अंदर चलते हैं अभी। तो हाँ, मैंने ऑफिस पहुंच गया। धीरे धीरे सब स्टाफ आ रहे हैं, यहाँ 3-4 आ गए अंदर का, स्टाफ का सब आ गया।
चलिए फिर काम शुरू करते हैं। Eight hours later. अभी अभी मैं ऑफिस से रिटर्न जा रहा हूँ रूम को, तो पहुंच गया रूम पे। अभी रूम पे पहुंच गया, अभी निकल रहा हूँ रूम को। ये खुल क्यों नहीं रहा है? पहुंच गया रूम पे मैं। समीर भाई जल्दी आके देखो सो रहे हैं भाई। इनका तो सीनियर लोग है, जल्दी छुट्टी हो जाएगा इनको, हमारा तो भाई लेट होगा। तो अभी मैं रूम पे पहुंच गया, 2 मिनट में फ्रेश हो जाता हूँ, उसके बाद बात कर। अभी फ्रेश हो गया तो मैं और समीर भाई अभी जा रहे हैं बाहर थोड़ा इवनिंग का नाश्ता करने के लिए, क्योंकि ऑफिस जाने के बाद भूख थोड़ा बहुत लग रहा है। चलिए फिर चलते हैं बाहर, नाश्ता करके आते हैं। चिकन लेग पीस, तो अभी हम नाश्ता करके आए बाहर से, थोड़ा घूम के भी आए, बहुत अच्छा लगा, फ्रेश लगा, बिंदास पूरा। और तो वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ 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 कमेंट करके बताना, उसके साथ साथ लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलते हैं और एक न्यू एपिसोड पे।